इर्षादिरदार यांनी धुळे विधानसभा निवडणुकीसाठी समाजवादी पक्षाची उमेदवारी राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी अजित पवार गट प्रदेश सरचिटणीस जागीरदार यांना धुळे विधानसभा मतदारसंघातून समाजवादी पक्षातर्फे उमेदवारी जाहीर झाली असल्याचं सुतोवाच समाजवादी पार्टीचे प्रदेश अध्यक्ष अबू आझमी यांनी मालेगाव इथे पत्रकारांशी बोलताना केलंय ते मालेगाव इथे एका कार्यक्रमानिमित्त आले असता त्यांनी धुळे येथील पत्रकारांची भेट घेतली त्यावेळी त्यांना विचारलेल्या प्रश्नाला उत्तर देताना त्यांनी इर्षादिरदार यांचे नाव जाहीर केले यावरून जहागीरदार ही राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीला रामराम ठोकून चार सप्टेंबर रोजी समाजवादी पार्टीमध्ये प्रवेश करणार असल्याचे संकेत मिळाले आहेत गेल्या काही महिन्यापासून राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीचे प्रदेश सरचिटणी जहागीरदार पवारांच्या उपस्थितीत मोठा कार्यक्रम घेतला होता यानंतर धुळे विधानसभा मतदारसंघाचा अभ्यास करून त्यांनी समाजवादी पार्टीमध्ये अर्थातच समाजवादी पार्टीतर्फे उमेदवारी करण्याचा निर्णय घेतला अशी राजकीय वर्तुळात चर्चा आहे संदर्भात समाजवादी पार्टी प्रदेश या के प्रदेश अध्यक्ष अबू आजमी लिए अखिलेश जी ने हर शर्त मानी उनकी और इसका नतीजा यह हुआ कि घमंड टूटा इन लोगों का पहली बार दस साल में इनकी बिल, इनकी जो बिल वापस गई ये बहुत बड़ी हमारी कामयाबी है अब सोचिए जरा अगर चाहे ये वक्त बिल है अगर चाहे अलायंस नहीं बना होता और इनकी मेजोरिटी आ गई होती तो वक्त बिल पास हो जाता और मुसलमान के नौ लाख एकड़ ज़मीन पर ये रोक जो लैंड माफिया लोग कब्जा करना चाहते हैं ये बहुत बड़ी हमारी है एक वो है जीत है हमारी बहुत बड़ी और आगे लड़ाई जारी रहेगी मैं यहाँ भी अलायंस करना चाहता हूँ मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि आप लोग ईमानदारी के साथ अलायंस कीजिए मालेगाँव धूलिया ये सीटें हमारी हैं अभी एक सर्वे हुआ है देश में और कहा गया अबू आसिम माइनॉरिटी इलाके में आसिम को सेवेंटी नाइन परसेंट लोग पसंद करते हैं ये माइनरटी इलाका है मैंने इन्होंने सर्वे नहीं किया किसी और लोगों ने सर्वे किया है मानोटी इलाका ये है धुलिया माइनॉरिटी इलाका है अगर मेरे साथ कांग्रेस और अपना राष्ट्रवादी पार्टी और उद्धव जी की शिवसेना मिल जाएगी तो सुने में सुहागा होगा और हम सीटें चुनकर आएंगे हम चुनकर आएंगे तो हम बीजेपी के साथ क्यों नहीं जाएंगे आज तक बीजेपी के साथ हम जाए नहीं सीधे कभी हम इन्हीं के साथ रहने वाले हैं इतने इन सीटों पर समाजवादी पार्टी को यह सीटें दिया जाए मैं ये निवेदन कर रहा हूँ बार बार निवेदन कर रहा हूँ मैं अभी दो तो, तो, तो ले तो बैठा हूँ अच्छा दुल्हिया में कोई उम्मीदवार है अरे बहुत जबरदस्त उम्मीदवार है है भाई जागीरदार